तो ऐसा लग रहा है अंडे में बैठी हुई है, ऐसा लग रहा है। चेक करते हैं, देखें भाई, ये देख सकते हैं, ये है ना उसके अंदर बैठी हुई है टोकरी के अंदर, और इस वाली टोकरी के अंदर भी नेस्ट बना हुआ है। चेक करते हैं इसके अंदर क्या है भाई। नजर तो कुछ नहीं आ रहा भाई, अंदर डाल के देखना पड़ेगा। ये देखिए भाई, तो खाली पड़ा, खाली है भाई, खाली। और यहाँ पर ये देखिए बैठी हुई है ये, अब ये क्या दे रही है, तो अंडा दे रही है।